अस्सलाम वालेकुम। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खुश होंगे, खुश रहें, आबाद रहें। आज हम बना रहे हैं सुबह का नाश्ता। मैंने चाय का पानी चढ़ा दिया है, दूध और पानी बराबर डाला है हम वज़न। अब इसमें मैं पत्ती शामिल करूँगी, 3 चम्मच, 2 इलायची, 2 चम्मच चीनी के। चीनी कम ज़्यादा हर कोई अपनी मर्ज़ी से डालता है। हमारे यहाँ भी कोई बच्चे कहते हैं चीनी मत डालें, कोई कहता है चीनी वाली हो मीठी चाय। अब चाय को हम छोड़ देंगे धीमी आंच पे। चाय भी पक गई है, देखें। जब ऐसे हो जाती है ना, साइडों में पत्ती पक जाती है, फिर लगता है कि चाय अब तैयार है। चाय की रंगत भी अच्छी आ गई है, इलायची की खुशबू बहुत अच्छी इसमें रच गई है। तो हमारी अब चाय भी तैयार है। अब हम चाय अब उतार लेंगे। चाय तैयार हो गई। अब हम अंडा बनाएंगे, अंडा ऑमलेट। थोड़ी सी काली मिर्च और चुटकी नमक।
नाश्ते की प्लेट तैयार है। अंडा पराठा चाय। आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद। अल्लाह हाफ़िज़।